ध्यान देंगे वो भी पूजा जो पुष्कर में होती है ब्रह्मा जी की, इसलिए कि जब श्राप दिया था उससे पहले मंदिर बन चुका था, इसलिए अगर वो मंदिर नहीं बनता तो वहां भी पूजा ब्रह्मा जी की कभी नहीं होती। ध्यान देंगे। एक बार ऐसा हुआ, ब्रह्मा और विष्णु बैठे हुए हैं एक साथ, और यज्ञपति जी जब दो चार लोग एक साथ बैठ जाएं तो चर्चा कहूं न कहूं की तो हो ही जाती है। आपस में चर्चा तो करेंगे। अगर इलेक्शन का समय है तो प्रधान के बारे में बताएंगे, कोई सा भी समय है या कहीं कोई बात हो गई तो चर्चा सब लोग करते हैं बैठ के। अब ब्रह्मा विष्णु एक साथ बैठ गए। अरे ब्रह्मा विष्णु लोक में बैठे, अरे ब्रह्मा विष्णु लोक में बैठे, तेरे डटिया भाई लड़ाई है, दोनों में कौन बड़ो जय चर्चा पड़ी दिखाई है, दोनों में। आपस में बैठे हैं तो एक प्रश्न कर दिया, ब्रह्मा जी ने जवाब दिया, विष्णु एक बात बताओ, क्या हम बड़े हैं या आप? विष्णु भगवान ने जवाब दिया, देखो ब्रह्मा जी पैसे मानो तो हम बड़े। ब्रह्मा ने जवाब दिया, विष्णु तुम बड़े हो ही नहीं सकते, अरे हम जगत पिता हैं तो हम बड़े। विष्णु बोले, अगर आप जगत पिता हैं तो सृष्टि जो आपने आगे बना करके तैयार की तो पालन पोषण हमने किया, और हम जब देखभाल ही नहीं करते तो सृष्टि आगे बढ़ती नहीं, तो बड़े हमें। अब दोनों में लड़ाई होने लगी, और जब लड़ाई दोनों देवताओं में हुई तो एक बात और ध्यान रखना, आपस में जब मकरंदपुरा में दो प्रधान आपस में झगड़ जाए तो पीछे की जो जनता होती है यहाँ पे पिस जाती है। जब देवता आपस में भिड़ गए, अब तो त्रहमाम मचने लगी, सब लोग परेशान होने लगे। तब भगवान की ऐसी लीला हुई उसी समय, उच्चारण करती हुई एक शिवलिंग प्रकट हुई, और जब शिवलिंग परीक्षित जी प्रकट हुई तो पृथ्वी से आकाश की तरफ चली गई बीच से। अब जब बीच से गई तो आप ध्यान दो, जो दीवार है एक लोग अंदर हो एक बाहर हो जाए तो फिर भिड़ नहीं सकता, एक दूसरे अलग अलग हो गए, लेकिन अलग अलग तो हो गए। एक आवाज आई बस शिवलिंग से,
फैसला हम किए देते हैं, ऐसा करो, अरे पृथ्वी से आकाश की तरफ जो शिवलिंग गई है तो दोनों लोग एक एक हिस्सा बांट लो, और जो भी इसका छोर देख करके आएगा सबसे पहले वही बड़ा होगा। और जैसे ही आवाज सुनी तो देर नहीं की, दोनों भाग पड़े और चोर नहीं ढूंढ पाया। विष्णु ढूंढते रहे, सोचा हम तो नहीं ढूंढ पाएंगे, तो लौट करके चल दिए जहां बैठे थे वहीं। ब्रह्मा जी ने जब देखा कि हमने तो ढूंढ नहीं पाया, हम विष्णु को जवाब क्या देंगे, तो विष्णु ने छल कर दिया। ब्रह्मा जी ने विष्णु के साथ में छल किया, स्वर्ग लोक में कामधेनु गाय को बुलाया, केतकी के फूल को बुला लिया, चकवा चकवी को बुला लिया और जवाब दिया, तुम लोग हम जो कहिए बामे गवाही दियो। कामधेनु गाय ने जवाब दिया, हम तो नहीं देंगे झूठी गवाही। ब्रह्मा जी बोले, अगर नहीं दोगी गवाही तो मैं तुम्हें श्राप दे देंगे, तुम्हारा जीवन खत्म कर देंगे, क्योंकि हम जगत पिता हैं। और जब प्राणों पर मुसीबत आई तो आप तो जानते ही, तैयार हो गए, जवाब दिया, ठीक है आप बताओगे तो हम बोल देंगे। अरे विष्णु लौट जगह पे आए, ब्रह्मा ने करी घटियाई, फूल के कुकी कह गई मेरी झूठी हवाई। विष्णु लौट करके जगह पे आई गए महाराज। ब्रह्मा जी ने उधर से अपने साथ में उन लोगों को लिया और चले आए। आते ही आते जवाब दिया, कहो विष्णु ढूंढ के आए हो? जवाब दो महाराज, हम तो नहीं ढूंढ पाए। अरे कैसे ढूंढ पाए हो, बड़े तो हम ही, तुम कर ही नहीं सकते ये काम, देख के हम आए। ब्रह्मा जी से विष्णु ने कहा, प्रभु ऐसे तुम्हारी बात हम कैसे मान ले, तुम देख के आए हो? अरे ऐसे हम भी बोल सकते हैं कि हम देख के आए। बोले हमें पहले मालूम था कि तुम जय बात कहे हो, इसीलिए हम साथ में गवाह भी लेकर आए। अच्छा कौन कौन आया है? आवाज लगाई, केतकी का फूल, कामधेनु गाय, चकवा चकवी सामने खड़े हो गए। विष्णु ने पूछ लिया, बताओ ब्रह्मा जी जो कह रहे हैं सही बात है? कामधेनु गाय ने सर हिला दिया, केतकी के फूल ने भी हाँ बोल दिया कि ठीक है, ब्रह्मा जी जो कह रहे हैं सही बात है, देख करके आए। विष्णु समझ गए। विष्णु ने जवाब दिया कामधेनु गाय से कि 33 करोड़ देवी देवताओं में पवित्र है, लेकिन आज से मैं तुझे भी श्राप दे रहे हैं, तू झूठ बोली गई, मृत्यु लोक पर तू मलमूत्र खाएगी। तो आप लोगों ने देखा होगा गाय को, 33 करोड़ देवी देवताओं में ये पवित्र है देसी गाय, लेकिन मलमूत्र आती है। श्राप दिया विष्णु भगवान ने, चकवा चकवी को श्राप दिया, जवाब दिया मेरा श्राप है, आज के बाद दिन में तुम्हारा कभी मिलन नहीं होगा। केतकी के फूल से जवाब दिया कि तुझे भी मैं श्राप देता हूँ, ब्रह्मा जी की बात पर झूठी गवाही दी तूने, तो आज से तू पूजा के काम नहीं आएगा। और ब्रह्मा जी तुम झूठ बोल गए जगत पिता होकर के, तुम्हें मैं श्राप देता हूँ कि आज से तुम्हें कोई नहीं पूजेगा, तुम्हें पूजा प्राप्त नहीं होगी।
हाँ होगी, सिर्फ एक जगह जो तुम्हारा मंदिर बन चुका है पुष्कर में, उसके बाद तुम्हें लोग नहीं पूजेंगे। पूजा नहीं होती है। श्री सुखदेव जी बोले, हे राजन परीक्षित, आज हिरण्याकश्यप बैठ गया, ब्रह्मा जी को बुलाने लगा। और जब ब्रह्मा जी की तपस्या करी तो थोड़े दिन बाद ब्रह्मा जी खुश हुए, सामने आए, जवाब दिया, हिरण्याकश्यप पुत्र क्या चाहते हो तुम, मांग लो।